दोनों में से बेस्ट कीबोर्ड कौन सा है, पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा 10 या फिर एंट ई-स्पोर्ट MK4500 प्रो। तो इसका डायरेक्ट आंसर दूं तो पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा 10 इस एंट ई-स्पोर्ट के कंपेयर में काफी अच्छा है, प्रीमियम फील है, की प्रेस भी इसके कंपेयर में काफी स्मूथ है। एंड ये एंट ई-स्पोर्ट MK4500 प्रो 3000 रुपीज में मुझे वैल्यू फॉर मनी बिल्कुल भी नहीं लगा। तो ये रहे दोनों कीबोर्ड। साइज वाइज एंट ई-स्पोर्ट बड़ा है एंड इसमें टोटल 87 कीज हैं एंड हाइड्रा 10 इसके कंपेयर में काफी कॉम्पैक्ट साइज में है एंड इसमें टोटल 68 कीज हैं। बिल्ड क्वालिटी वाइज दोनों ही अच्छे हैं, लेकिन हैंड में होल्ड करने पर हाइड्रा 10 डेफिनेटली प्रीमियम फील होता है। बाकी लुक्स वाइज कौन सा अच्छा है वो तो आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। एंट ई-स्पोर्ट में ये 2 प्लेट्स मिलती हैं कीबोर्ड के लुक्स को चेंज करने के लिए, जिसमें ये मैग्नेट बार बार रिमूव हो जाता है जो कि काफ़ी इरिटेटिंग है एंड ये प्लास्टिक मटेरियल में है तो आसानी से टूटने का चांस भी रहता है। बाकी मेरे टेस्ट के हिसाब से मुझे पोर्ट्रोनिक्स का लुक अच्छा लगा, काफ़ी प्रोफेशनल है। बाकी इसमें भी ब्लैक एंड वाइट की कैप्स का अच्छा कॉम्बिनेशन है, लेकिन इसकी ये येलो प्लेट्स इतनी प्रोफेशनल नहीं लगती हैं। बाकी आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अभी देखते हैं कि स्विचेस की क्वालिटी एंड स्मूथनेस किसमें अच्छी है। तो ये एंट ई-स्पोर्ट में ओटेमो रेड स्विचेस यूज़ की हैं एंड ऐसे सेम ओटेमो स्विचेस वाले मेरे पास दूसरे भी कीबोर्ड हैं एंड सेम स्विचेस होने के बावजूद भी दोनों में स्मूथनेस में काफ़ी डिफरेंस है। तो इस एंट ई-स्पोर्ट कीबोर्ड की ओटेमो रेड स्विचेस मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, इसमें फ्रिक्शन है एंड इस प्राइस में ये जस्टिफाई नहीं है। वहीं पे हाइड्रा 10 में जिक्सन रेड स्विचेस यूज़ की हैं जो कि इसके कंपेयर में काफ़ी स्मूथ है एंड कीबोर्ड में मेन चीज़ स्विचेस ही होती हैं जो कि टाइपिंग एंड गेमिंग एक्सपीरियंस को बेस्ट या एवरेज फील कराती है। तो डेफिनेटली इसमें हाइड्रा 10 ही बेटर है टाइपिंग एंड साउंड टेस्ट। बाकी RGB लाइट्स में आप क्लियरली देख सकते हो ये हाइड्रा 10 इसके कंपेयर में तो काफ़ी अच्छा है। एंड ई-स्पोर्ट में स्टैटिक सिंगल कलर लाइट है एंड इससे अच्छी लाइट तो हम दिवाली पे घर के बाहर लगाते हैं। एंड पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा में मल्टी कलर RGB LED लाइट्स हैं जो कि काफ़ी अच्छी है एंड ये मीडिया एंड शॉर्टकट की सिर्फ एंट ई-स्पोर्ट में ही है, पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा 10 में नहीं है। तो ये इसमें एक बेनिफिट है। कनेक्शन ऑप्शन दोनों में सेम ही है, 3 ब्लूटूथ डिवाइसेस, 1 रिसीवर एंड 1 वायर्ड कनेक्शन एंड एडजस्टेबल लेग सिर्फ एंट ई-स्पोर्ट में है एंड थोड़े लूज हैं, वहीं पे पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा 10 में है ही नहीं। एंड गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करूँ तो वायर्ड एंड रिसीवर कनेक्शन में दोनों में कोई लेटेंसी नहीं है। लेकिन हाइड्रा 10 की जिक्सन रेड स्विचेस गेमिंग में बेटर हैं कंपेयर टू एंट ई-स्पोर्ट की ओटेमो रेड स्विचेस। तो ओवरऑल एंट ई-स्पोर्ट में 2 प्लास्टिक प्लेट्स मिलती हैं, मीडिया एंड शॉर्टकट की का सपोर्ट है, 87 कीज हैं, एडजस्टेबल लेग्स भी हैं। लेकिन ये सब होने के बावजूद भी स्विचेस की क्वालिटी अच्छी नहीं होने की वजह से कीबोर्ड यूज़ करने का एक्सपीरियंस चीप फील होता है। एंड पोर्ट्रोनिक्स हाइड्रा 10 में मीडिया कीज नहीं है, एडजस्टेबल लेग्स नहीं है एंड ओनली 68 कीज ही हैं। लेकिन इसमें RGB लाइट काफ़ी अच्छी है एंड स्विच स्मूथ है, तो इसकी वजह से ओवरऑल कीबोर्ड का एक्सपीरियंस प्रीमियम फील होता है। तो इस वीडियो में मैंने ऑलमोस्ट सारी डिटेल्स आपको बता दी हैं एंड अगर कोई डिटेल मिस हो गई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड ई-स्पोर्ट की हॉट स्वैपेबल स्विचेस की फेक एडवर्टाइजमेंट से बच के रहना।